क्या आपको पता है जब आप छींकते हो तब आपके सामने वाला ब्लेस यू या भगवान भला करे ऐसा क्यों बोलता है? और क्या आपको ये भी पता है दुनिया का सबसे ऊंचा क्रिकेट का मैदान कहाँ है और इसकी ऊंचाई कितनी है? इस वीडियो में आप ऐसे गजब के फैक्ट को जानोगे जिसे देखकर आपके मुंह से एक ही शब्द निकलेगा, कॉन्फाउंडेड मैन, कॉन्फाउंडेड। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। फैक्ट नंबर 5, मारिया पेरेस्केवा साइप्रस में रहने वाली एक लेडी है और इसका सपना था कि वह अपना नाम गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड टाइटल में दर्ज करे। और जब इसकी शादी 2018 में हुई तो इसने द लॉन्गेस्ट वेडिंग वेल का रिकॉर्ड बनाया। इसने अपनी शादी में 63.5 फुटबॉल फील्ड जितना बड़ा शादी का जोड़ा पहना था। वो मैन, है ना गजब फैक्ट। फैक्ट नंबर 4, अकॉर्डिंग टू अ रिसर्च, जी हाँ, एक रिसर्च से पता चला है कि इंसान सबसे ज़्यादा तेज फैसले तब लेते हैं जब वह वीडियो गेम खेल रहे होते हैं। जी हाँ, क्योंकि तभी उनका फुल कंसंट्रेशन ओनली गेम में होता है। इस फैक्ट पे 1 लाइक तो बनता है। फैक्ट नंबर 3, दुनिया का सबसे ऊंचा क्रिकेट का ग्राउंड चायल क्रिकेट ग्राउंड है। ये हिमाचल प्रदेश के चायल नामक स्थान पर है। ये 1893 में बना था और सबसे अमेजिंग बात यह है कि ये 2444 मीटर ऊंचाई पर बना है। फैक्ट नंबर 2, एक ब्लू व्हेल का हार्ट VW बीटल कार के साइज का हो सकता है। जी हाँ, और इसका वेट 453 kg तक हो सकता है। फैक्ट नंबर 1 से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है तो थैंक यू वेरी मच। अगर नहीं कर दिया है तो कर दीजिए इसी टाइप के अमेजिंग फैक्ट्स के लिए। फैक्ट नंबर 1, पीपल से ब्लेस यू व्हेन यू स्नीच। जी हाँ, जब आप छींकते हैं तो लोग कहते हैं ठीक से या ब्लेस यू। इसके पीछे एक साइंटिफिक रीज़न है। जी हाँ, जब आप छींकते हैं तब 1 मिलीसेकंड के लिए आपका हार्ट धड़कना रुक जाता है। मतलब 1 मिलीसेकंड के लिए आपका दिल रुक जाता है। वाह मैन, है ना अमेजिंग। आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा आपको सबसे अच्छा फैक्ट्स कौन सा लगा। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू फॉर वॉचिंग गाइज।